जंगल में एक दिन एक बिल्ली अपने नन्हे बच्चे के साथ घूम रही थी। झाड़ियां में छुपा एक शेर उन्हें देख रहा होता है। अचानक शेर ने उन पर हमला कर दिया। बिल्ली तुरंत पेड़ पर चढ़ गई, लेकिन उसका बच्चा छोटा था और चढ़ नहीं पाया। शेर ने बच्चे को अपने पंजों में पकड़ लिया। बिल्ली अपनी जान की परवाह किए बिना पेड़ से कूद पड़ी और शेर से भिड़ गई। छोटी सी बिल्ली ने शेर से अपने बच्चे को बचाने की पूरी कोशिश की, लेकिन शेर ने उसे मार डाला और अपने मुंह में दबाकर गुफा में ले गया। बच्चा रोते हुए वहीं खड़ा रहा और अपनी माँ का इंतजार करता रहा। इस माँ के लिए लाइक करके कमेंट में माँ लिखे।